आज तो हेलीकॉप्टर चलाऊंगा, हमारे खरगोश ने भी बच्चे दे ही दिए। आज सुबह जैसे ही निकला काम पर तो सबसे पहले खजूर में लगी दाती शरीफ उठाई और चल दिया खरगोश के लिए घास काटने। इसके बाद 3-4 आदमियों ने घास उठवाया और मैं चल दिया खरगोश को घास डालने। खरगोश तो ऐसे निकले जैसे 6 महीने से भूखे हों। फिर आ जाता हूँ अपना हेलीकॉप्टर उठाने। हेलीकॉप्टर उठाया और चल दिया जंग पर, और ये भाई साहब चालू होने का नाम ही नहीं ले रहे थे। खैर 10-15 मिनट हाथ बाजू की ऐसी तैसी करने के बाद ये चालू हो ही गया। फिर क्या कूद पड़े मैदान में और चला दिया अपना हेलीकॉप्टर। सब घास जल्दी जल्दी काट पीट कर रख दिया और फिर आ जाता हूँ अपना देसी जुगाड़ उठाने। जल्दी जल्दी सब घास इकट्ठा किया और चल दिया अपना टेम्पू उठाने। टेम्पू लेकर आ गया और सब घास इस टेम्पू में लोड किया और कर लिया टेम्पू को स्टार्ट। और अब जा रहा हूँ बकरी के पास घास डालने। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अल्लाह हाफ़िज़।